प्यारे अरे घोंसले हैं। भाई पर ये ये तो क्या, 2 इस घोंसले, चुगले भाई ने चलो तो तुम हर छोटा बार की वाला तरह ले मेरा लो। हाथ अरे हटा ये तो दिया। मुझे चलो सबसे मैं छोटा जल्दी वाला से ही छोटा घोंसले वाला ही मिलेगा, ले चलो लेती मैं हूँ। छोटा मुझे वाला तो लेता सिर्फ हूँ। एक चॉकलेटी अरे अंडा मिला, ये तो क्या चलो गजब अब भाई इसको टेस्ट गजब। करके देखती हूँ। इसके अरे अंदर इसका तो छोटी टेस्ट छोटी कैंडी वाओ है जो गजब बहुत भाई। टेस्टी है, पर मुझे मजा तो आ गया कसम से। अब अपुन की गजब। बारी। लेकिन दोस्तों, चलो जब तक आप लोग पैसों और माँ में से किसे पसंद करते हो, माँ को पसंद करने वाले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और कमेंट बॉक्स में दिल से आई लव यू मॉम भेज देना। वाह, मुझे तो पूरा गजब घोंसला भाई मिल गया और गजब। इसके अंदर अरे एक बड़ा इतना वाला बड़ा अंडा है। अंडा। चलो इसको तोड़ते हैं। अरे इसके अरे अंदर तो चलो नकली के देखते हैं। बच्चे हैं। आधा अंडा अरे छोटी को दे दे के भाई दोनों मिल